इब्तिदाई तौर पे जो खुशक खांसी होती है उसे दरअसल हम खुद बिगाड़ते हैं। जब उसे इग्नोर कर दिया जाता है, आप बर वक्त उसके लिए कोई तदाबीर इख्तियार नहीं करते, तो फिर वो परेशान कुन बन जाती। जैसे ही आप खुशक खांसी की अलामत महसूस करें, यानी आप खांसते हैं, सीने में तकलीफ़ होती है, गले में खराश महसूस होती है, खरखरापन महसूस होता है, अजियत के साथ खांसी आती है, तो आपको फ़ौरी तौर पर 2 अदरक के छोटे टुकड़े, 2 दारचीनी के छोटे छोटे टुकड़े पानी में बॉयल करने हैं। अच्छे तरीके से ये पक जाए, बॉयल हो जाए, इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर ये कावा आपने इस्तेमाल कर लेना। हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम इन नेमतों को मामूली समझते हैं और इनसे इस्तेफ़ादा नहीं करते। हालांकि आप यकीन कीजिए कि अदरक के अंदर बेहतरीन किस्म के एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। इसी तरह दारचीनी के अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी यानी सोजिशी असरात को जल्दी से ख़त्म कर देने की सलाहियत पाई जाती है। और शहद तो माशाल्लाह है ही शिफा। ये तीनों चीज़ों का जब मिक्सचर मिल जाता है, इस महलूल को आप कहवे की शक्ल में इस्तेमाल कर लेते हैं, तो ये बेहतरीन परफेक्ट रेमेडी है आपकी खांसी को फ़ौरन ख़त्म करने के लिए। लेकिन हाँ, अगर आपने उसे इग्नोर किया हुआ और कई दिन हो चुके हैं, आपको खांसी का प्रॉब्लम है, फिर आपको ये कुछ दिन ज़्यादा कावा इस्तेमाल करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप बर वक्त फ़ौरी तौर पे उसको गिरफ्त में ले लेते हैं और इस सिंपल रेमेडी को इस्तेमाल करते हैं, तो इंशाल्लाह आप बिल्कुल परफेक्ट हो जाएंगे, खांसी से आपकी जान छूट जाएगी। इस मुफीद पैगाम को दूसरों तक भी ज़रूर पहुँचाइए और चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि आइंदा आने वाली हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप उससे इस्तेफ़ादा कर सकें। अल्लाह हाफ़िज़।